तो है गाइस, आज है हमारे यहाँ पर बहुत तेज़ बारिश पड़ी थी कल रात के 2-3 बजे तक। और आज देखो यहाँ से हम आगे रोड क्रॉस करते हैं, वहाँ तक पानी भर गया है। आप लास्ट दिन देख लो। और ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है, इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, इस वीडियो को लास्ट तक देखना, मज़ा आ जाएगा। कुछ स्लो-मो शॉट्स देख लो। तो फिर गाइस स्लोमो तो आपने देख लिया होगा। और यहाँ पर पीछे मंदिर है, आ रहा है कि नहीं? हाँ, उस साइड है मंदिर। और पीछे माउंटेन्स है, फोटोग्राफी के लिए बेस्ट प्लेस है। और यहाँ पर किसी को आना हो, मतलब 2-3 दिन के अंदर ही आ जाना। इस गांव का नाम है नलिया कच्छ। इसकी लोकेशन मैं गूगल मैप्स में दे दूँगा। और फ्रेंड्स ये, और यहाँ पर तो फ्रेंड्स 3000 फीट कुछ लिखा हुआ है यार। और फ्रेंड्स पीछे का मैं आपको दिखाता हूँ। तो फिर गाइस ये देख लीजिए, फीट देख लीजिए यार। फीट अगर आपको देखनी हो तो 2000 m 6 फीट, 16000 m मिलीमीटर 4 फीट्स। और ये देखिए यार फ्रेंड्स, कितना तेज पानी जा रहा है। तो फिर गाइस लाइक कीजिए मेरी इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए नीलू जोन चैनल को। और ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है, इसे अच्छा सा सपोर्ट दिखा दीजिए। और ऐसे ही फ्यूचर में और आगे व्लॉग्स आते रहेंगे। और इंस्टाग्राम पे मेरे को फॉलो कर लेना, यहाँ पर आईडी आ रही होगी और डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी। और फ्रेंड्स ये वाला व्लॉग मैंने कोविड-19 के अंदर ही शूट करा है। तो टिल देन बाय।